بسم الله الرحمن الرحيم باب قول النبي صلى الله عليه وسلم انا اعلمكم بالله وان المعرفه فعل القلب لقول الله تعالى ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. یہ باب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول انا اعلمکم باللہ کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو جاننے والا ہوں، اور بے شک معرفت فعل قلب ہے، اللہ تعالیٰ کے قول ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم کی وجہ سے، اور لیکن اللہ تعالیٰ تمہارا مؤاخذہ کرے گا ان چیزوں کی وجہ سے جو تمہارے دلوں نے کیا ہے. عزیز طالبات، عام شرح کا اور عام طور پر علماء اکرام کا خیال یہاں پر یہ ہے کہ یہاں ایک باب نہیں ہے، دو باب ہیں. پہلا باب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول انا اعلمکم باللہ کا ہے، اور دوسرا باب وَأَنَّ الْمَعْرِفَةَ فِعْلُ الْقَلْبِ کا ہے. اور جو آیت کریمہ ہے وَلَاكِنْ يُعَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ، یہ آیت کریمہ دوسرے ترجمۃ الباب کی دلیل ہے، اور حضرت امام بخاری علیہ الرحمہ کا دعویٰ ثابت کرنا ہے، اور شارحین نے یہ بیان فرمایا ہے. دراصل حضرت امام بخاری علیہ الرحمہ پہلے ترجمۃ الباب سے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول انا اعلمکم باللہ، میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو جاننے والا ہوں، اس ترجمۃ الباب سے حضرت امام بخاری علیہ الرحمہ فرقہ مرجیہ کا رد کرنا چاہتے ہیں، اور دوسرے ترجمۃ الباب وَأَنَّ الْمَعْرِفَةَ فِعْلُ الْقَلْبِ، اس ترجمۃ الباب سے فرقہ کرامیہ کا رد کرنا چاہتے ہیں. وہ اس طور پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو جاننے والا ہوں، یعنی آپ نے فرمایا اعلمکم باللہ، علم باللہ مجھے زیادہ ہے. تو اس سے بات ثابت ہوئی کہ علم کے کئی درجات ہوتے ہیں، اور حضرت امام بخاری علیہ الرحمہ فرماتے ہیں علم باللہ سے مراد ایمان باللہ ہے، کیونکہ علم باللہ بھی ایک عمل ہے اور اس سے مراد ایمان باللہ ہے. جب علم کے مختلف درجات ہوئے، کسی کا علم زیادہ ہوتا ہے کسی کا کم ہوتا ہے، تو جب علم کے مختلف درجات ثابت ہوئے تو اس کے ساتھ ساتھ ایمان کے بھی مختلف درجات ثابت ہو جائیں گے. جو اعمال کی کثرت اور قلت سے کم اور زیادہ ہوتے رہتے ہیں. تو اس سے بات معلوم ہوئی کہ ایمان میں کمی اور زیادتی ہوتی ہے، اور اعمال ایمان کا جز ہے، ایمان مرکب ہے، اعمال ایمان کے لیے لازمی اور ضروری ہے. لہذا فرقہ مرجیہ کا ایمان کو بسیط کہنا اور اعمال کو ایمان کے لیے غیر ضروری گرداننا گمراہی اور ضلالت ہے. اور جہاں تک دوسرا ترجمۃ الباب ہے وَأَنَّ الْمَعْرِفَةَ فعل القلب کے، معرفت فعل قلب ہے، اس سے حضرت امام بخاری علیہ الرحمہ فرقہ کرامیہ کا رد کرنا چاہتے ہیں، چونکہ اس فرقے کا دعویٰ ہے کہ ایمان کے لیے صرف لا الہ الا اللہ کا نطق کافی ہے، یعنی ان کے نزدیک اقرار باللسان کافی ہے، زبان سے اقرار کرنا کافی ہے، قلب سے دل سے تصدیق ضروری نہیں ہے.
तो हज़रत इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा फ़िरक़े करामिया का रद्द करते हुए फरमाते हैं कि ईमान मारिफत का नाम है, अल्लाह ताला की मारिफत का नाम है, अल्लाह ताला को पहचानने का नाम है। और मारिफत किसका काम है? ज़ुबान का काम नहीं है। किसका काम है? फ़ेल कल्ब है, ये दिल का काम है। लिहाजा जब मारिफत ज़रूरी है ईमान के लिए और मारिफत ये फ़ेल कल्ब है, तो लिहाजा कल्ब की तस्दीक ज़रूरी है, कल्ब की तस्दीक ज़रूरी है ईमान के लिए। सिर्फ़ इकरारुम बिल्लिसान से आदमी मोमिन नहीं होगा, और सिर्फ़ ला इलाहा इल्लल्लाह के नुत्क और बोलने से या पढ़ने से कहने से आदमी मोमिन नहीं होगा। अब यहाँ पर एक बात यह है कि हज़रत इमाम बुखारी रहमा का यहाँ पर दूसरा तर्जमतुल बाब जो अन्नल मारिफत फ़िअलुल क़ल्ब है, और इस दावे को हज़रत इमाम बुखारी रहमा ने अल्लाह ताला के कौल वलाकिन युआख़िज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम से साबित करना चाहा है, तो इस आयत से दूसरा तर्जमतुल बाब यानि वह अन्नल मारिफत फ़िअलुल क़ल्ब कैसे साबित होगा, तो इस सिलसिले में हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल या उनकी तशरीह बहुत बेहतर नज़र आती है। हज़रत शाह साहब फरमाते हैं कि हज़रत इमाम बुखारी अलैह रहमा दरअसल इस आयत से इतना साबित करना चाहते हैं कि कस्ब कल्ब के लिए साबित है। कस्ब यानि अमल करना, ये दिल का काम हो सकता है, इतना ही साबित करना चाहते हैं। और वो इस आयत से साबित हो रहा है कि अल्लाह ताला तुम्हारा मुआखज़ा करेगा उन चीज़ों पर जो तुम्हारे दिलों ने किया है, यानि दिलों के अंदर ऐसे गुनाह जिसका आदमी पक्का इरादा कर ले तो अल्लाह ताला उस पर गिरफ्त फरमाएंगे। ये अलग बात है कि उसके लिए असबाब पैदा ना हो, लेकिन उसने अगर आज़म मुसम्मम कर लिया है तो उसके ऊपर मिन जानिबिल्लाह गिरफ्त होगी। तो इमाम बुखारी रहमा फरमाते हैं कि इमाम जब कल्ब के लिए कस्ब साबित हो गया इस आयत से, तो फिर मारिफत को फ़ेले कल्ब साबित करना कोई अजीब बात नहीं है। मारिफत फ़ेले कल्ब है, दिल का काम है, और वो ईमान के लिए ज़रूरी है। सिर्फ़ इकरारुम बिल्लिसान से आदमी मोमिन नहीं होता है। आगे हदीस देखिए, वबी क़ाल हद्दसना मुहम्मद बिन सलाम क़ाल अख़बरना अब्दतु अन हिशाम अन अबीही अन आयशत क़ालत। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अमरहुम अमरहुम मिनल आमाली बिमा युतीकूना, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हुक्म देते उन्हें तो हुक्म देते उन आमाल का जिन आमाल की वो ताकत रखते। हदीस का मफहूम यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को ऐसे आमाल का हुक्म फरमाते जिन आमाल पर सहाबा कुदरत रखते या जिनको सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन दायमी तौर पर हमेशा कर पाते, ऐसे ही आमाल का हुक्म फरमाते। ऐसे आमाल का हुक्म नहीं फरमाते जो लोगों के बस से बाहर हो, लोगों की ताकत से बाहर हो, या जिन पर लोग दायमी तौर पर अमल नहीं कर सकते, ऐसे आमाल का हुक्म नहीं फरमाते। ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाया ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला उसआहा, इस्लाम में दीन में जितने आमाल व अहकाम हैं वो ऐसे हैं जिन पर इंसान अमल कर सकते हैं, तकलीफ़ माला युताक नहीं है, ऐसे आमाल नहीं हैं जिनको इंसान ना कर सके। लेकिन फिर भी सहाबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते कालू, तो वो लोग कहते इन्ना लसना का हई अतिका, के हम तो
आपके जैसे नहीं हैं या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के अर्ज़ करने का मकसद ये होता, ए अल्लाह के रसूल, आप हमें जिन आमाल का हुक्म फरमा रहे हैं वो आमाल हमारे लिए नाकाफ़ी हैं। आपके लिए तो काफ़ी हैं, आपका मसला अलग है, आप अल्लाह के रसूल और पैगंबर हैं, अल्लाह ताला ने आपको मासूम बनाया है और क़ुरान मजीद में आपकी लग्ज़िशों की माफ़ी का ऐलान फरमाया है। आप अगर कम अमल करें भी तो चलेगा, लेकिन हमें ज़्यादा अमल करने की ज़रूरत है। हम खूब मुजाहदे करेंगे और ख़ूब आमाल करेंगे। जब सहाबा ये फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो जाते, यहाँ तक कि नाराज़गी के आसार आपके चेहरे अनवर पर नज़र आते। फिर आप यूँ बयान फरमाते, इन्ना अतकाकुम व आलमुकुम बिल्लाही अना, मैं तुम में सबसे ज़्यादा मुत्तकी हूँ, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह को जानने वाला हूँ, लेकिन फिर भी एतदाल की राह चलता हूँ, गुलू नहीं करता हूँ, तो लिहाजा तुम्हारे अंदर तो मेरे उतना तकवा नहीं है और मेरे उतना इल्म भी नहीं है, लिहाजा तुम्हें गुलू करने की क्या ज़रूरत है और तुम्हें हद से ज़्यादा करने की क्या ज़रूरत है, एतदाल की राह चलो जैसे मैं एतदाल की राह चल रहा हूँ। इसलिए कि इस्लाम एतदाल का नाम है। अल्लाह ताला ने इस उम्मत को उम्मत वस्त बनाया है, इफ़रात और तफरीज से इस्लाम के अहकाम और निज़ाम खाली है, लिहाजा एतदाल के साथ चलो। कालू साहबा कहते, इन्ना लसना का हई अतिका या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, हम आपके जैसे नहीं, आपका मामला अलग है। इन्ना अल्लाह कद गफर लक मा तकद्दमा मिन ज़म्बिका व मा तअख्खरा, अल्लाह ने आपके साबिका गुनाहों को और अगले गुनाहों को माफ़ फरमा दिया। मा तकद्दमा मिन ज़म्बिक यानि जो गुनाह आइंदा ज़िंदगी में होंगे, व मा तअख्खर और जो गुजर चुके हैं, अल्लाह ने सब माफ़ फरमा दिया। अब यहाँ पर एक मसला इस्मत अंबिया का है। इस हदीस के ज़ाहिर से तो ये मालूम हो रहा है कि अंबिया इकराम से भी नऊज़ बिल्ला जुनूब और गुनाहों का सुदूर होता है, हालांकि इस बात पर अहले सुन्नत वल जमात का इत्तेफ़ाक़ है कि अंबिया इकराम मासूम है। फिर यहाँ इन्ना अल्लाहा क़द गफ़रा लका मा तक़द्दम मिन ज़म्बिका व मा तअख़्खरा से क्या मुराद है, इसके कई एक जवाब दिए गए हैं। एक जवाब तो यहाँ पर यह दिया गया है कि यहाँ पर जुनूब यानी गुनाहों से मुराद उम्मत के जुनूब और गुनाह मुराद हैं, अल्लाह ताला वो आपकी वजह से माफ़ फरमाएंगे या आपकी सिफारिश की वजह से माफ़ फरमाएंगे। और दूसरा जवाब ये दिया गया है कि एक तो आप मासूम हैं और अगर बिल फर्ज़ तस्लीम कर लिया जाए कि अगर गुनाह आपसे हो भी जाए तो अल्लाह आपको माफ़ फरमा देगा, आप मासूम हैं, गुनाह तो आपसे नहीं हुए, या फिर यहाँ पर खिलाफ़ औला काम मुराद हो सकते हैं। मा तकद्दमा और मा तअख़्खरा से क्या मुराद है, शारहीन ने बयान फरमा, मा तकद्दमा से मुराद नबुवत से पहले की चीज़ें हैं, वमा तअख़्खरा से मुराद नबुवत के बाद की चीज़ें मुराद हैं। फ़यग़ज़बू तो आप गुस्से में आ जाते हैं, हत्ता युरफ़ल ग़ज़बू फ़ी वजह, यहाँ तक कि गुस्सा आपके चेहरे में मालूम होता। आप गुस्सा क्यों हो जाते, इसलिए कि अपनी ताकत से ज़्यादा अमल करना ये फितरत के ख़िलाफ़ है। जो सहाबा इकराम करना चाहते थे, और ज़ाहिर बात है आपने इससे पहले मुस्लिम शरीफ के किसी दर्स में सुना, किसी साहबी ने कहा मैं निकाह नहीं करूँगा, किसी ने कहा कि मैं हमेशा रोज़े रखूँगा, किसी ने कुछ कहा, तो आपने इसके ऊपर गुस्सा फरमाया कि ये तो रोहबानियत है, इस्लाम में रोहबानियत नहीं, ये तो गुलू है,
इतदाल के ख़िलाफ़ है। सुम्मा यकुल, फिर आपने फरमाया इन अतकाकुम व आलमकुम बिल्लाही अना, कि मैं तुम्हें सबसे ज़्यादा अल्लाह को जानने वाला, तुम्हें सबसे ज़्यादा मुत्तकी हूँ, लेकिन फिर भी मुजाहिदे में मुबालगा नहीं करता हूँ, लिहाजा तुम्हें भी नहीं करना चाहिए। और तर्जमतुल बाब तो बिल्कुल आसानी के साथ साबित हो रहा है, इन्ना अतकाकुम आलमकुम बिल्लाही अना आलमकुम बिल्लाह से तर्जमतुल बाब साबित हो रहा है।